हेलो, आज करते हैं व्हाट आई ईट इन डे। तो सुबह सुबह मैंने खाया गर्मा गर्म पोहा, जो बहुत ही यमी था। मम्मी ने बनाया था। उसके साथ फिर मैंने अपनी कॉफ़ी ली थी, ये भी बहुत माइंड ब्लोइंग थी और माइंड बन गया। फिर दोपहर में हमने खाया ये पांता भात, जो बंगाली डिश टाइप है। तो मैंने इसे इन्जॉय किया, बहुत ही रिफ़्रेशिंग है समर के लिए और बहुत यम था। फिर शाम को हम बाहर गए थे कुछ काम के लिए, तो वहाँ मैंने पिया यम्मी सा मैंगो शेक। और फिर घर आके मैंने खाई ये रेमन, जो ओके थी, अच्छी लगी। फिर रात में हमें बाहर पार्टी में जाना था, तो हमने खाया वहाँ पे ये नान, मशरूम और पनीर, बहुत चीज़ें। और घर आके डिज़र्ट में खाया ये डोनट केक। बाय। वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब।